देखो ये गाड़ी का इतना ज़्यादा टाइपिट का आवाज़ है। और अभी मैं आपको चालू करके दिखाता हूँ। चालू करो गाड़ी। ऐसा साउंड आ रहा है एकदम, टिक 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 आवाज़ आ रहा है एकदम। और अभी इसे मैं सही करके दिखाता हूँ। और ये यहाँ पे नट ढीला करके टाइट कर रहा हूँ। तो देखो ये नट सीज हो चुका है, ये नट इसका सीज हो चुका है। और ये नट सीज होने से इसका टिक टिक आवाज़ आ रहा है। और ये नट को नया डालना पड़ेगा। इस नट को, ये चिड़िया वाले नट इसके ख़राब हो गए हैं और ये बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम कर रहा है। तो इसे मैं ये खोल लेता हूँ। पहले खोलने के बाद नया नट हमें डालना है। ये 2 नया नट लेके आया हूँ मैं, और ये इसका पुराना नट है। ये पूरा सीज हो गया। इसे पाना लगा के ऐसा अपन कर रहे हैं, ना तो ये टाइट हो पा रहा है, ना तो ये ढीला हो पा रहा है। ये सीज हो गया है नट इसके। तो इसके हम ये नया नट डालते हैं ऐसा, टाइपिट वाले रजिस्टर वाले बोल्ट, और इसको ऐसा लगाते हैं। दूसरा वाला भी नट खोलना है। एक ये ऊपर वाला लगा रहा हूँ मैं। इतना मोटा और पतला है। देखिए दोस्तों, दुकान वाले का ये गलती, ये मैंने इसे मंगाया था, ये इधर का सब सेम है, लेकिन यहाँ पर का हिस्सा देखिए ये पतला है और ये मोटा है, और ये ऐसा जाएगा ही नहीं इसमें। ऐसे करके मैं डालूँगा तो ये देखो ये जाएगा ही नहीं, और ये बड़े आराम से जा रहा है। ऐसा गलती करते हैं। अब इसे मैं फिर लेके आता हूँ और फिर टाइट करता हूँ। पहले ये ढक्कन लगाना है इसे ऐसा, फिर ये ढक्कन लगाना है, और इसके बाद इसे टाइट कर देना। और फिर इसका साउंड, देखिए अब ऐसा साउंड आने लगा, सक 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 सक। पहले कैसा आ रहा था साउंड और अब कैसा आ रहा है।